गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। तो आज अपनी कंपनी में मिक्सर का जो एक्सीडेंट होता है कि उसको चलर करेंगे। तो ये देखिए कितने सारे हेडर आए उसको उतारने के लिए। 1 2 3 4। तो अब यहाँ से ये सब गाड़ी अलग करेंगे। ये रहा हमारा हेडरा। ये हेडर को अपन मिक्सर से हेडर को उतारेंगे। ये रहा हमारा मिक्सर। तो अभी नीचे से बोल्ट वोल्ट खोल रहे हैं इसके। आप देखेंगे कि कैसे इसको उतारेंगे अपन। तो हमारे साथ बने रहिए, फिर दिखाते हैं आपको कैसे उतारेंगे इसको। तो भाई इसको चालू करने के लिए सब गाड़ियों को अपने को हटाना पड़ेगा और देखते हैं अब इसको क्या करना है। अपन ने तो गाड़ियाँ चालू कर दी, अब मैदान साफ हो चुका है। अब इसको देखो अपने मिस्त्री साहब क्या कर रहे हैं। अभी गाड़ी को करेंगे चिल्लर, इस पर लगेंगे 4 हेडरे। तो यहाँ से अपनी एक नीले वाली गाड़ी हट चुकी है, इकोवेट। अब ये वाली गाड़ी हटाएंगे अपन, फिर उसके बाद वो पीली वाली हटाएंगे। फिर इसको यहाँ आगे लेंगे। फिर ये जो 4 हेडरे, जो 4 हेडरे हैं, फिर उससे वो अलग अलग करेंगे। उसको ऊपर उठाएंगे, फिर नीचे खींचेंगे। तो बने रहेंगे, हम दिखाते रहेंगे आपको कैसे अलग करेंगे उसको। अभी वाली गाड़ी अलग करेंगे, फिर उसके बाद अपन वाली गाड़ी अलग करेंगे। एक और आया क्या? तो भाई ये 4 नहीं 5 हेडर हो चुके हैं और ये गाड़ी को अपने इधर सामने बीच पे लेकर आ गए हैं। लेकिन एक हेडर और आया है, लेकिन वहाँ बीच पे खड़ी कर दी है गाड़ी। 4 हेडर थे खड़े और एक हेडर और आया उधर गाड़ी के सामने, उधर खड़ा है। ये गाड़ी को ये उसको उतारना है अपने को, हंडे को। ये गाड़ी लाएंगे बीच में, फिर चारों हेडरे इसके खींचेंगे। तो चलिए देखते हैं अपन हेड कैसे खींचेंगे। तो ये सब हेडरे अपने अपनी पोजीशन ले रहे हैं और इसको गाड़ी को ला रहे हैं बीच में। ये देखिए वो एक हेडर ने अपनी पोजीशन ले ली है, ये बीच में लेके जा रहा है और ये हेडर आ रहा है पीछे के लिए। एक हेडर वो खड़ा है और एक हेडर आएगा गेट के बाहर, तो वो हेडर अभी आ जाएगा अंदर। तो अब देखेंगे गाइस अपन इसको 5 हेडरों से उतारते कैसे। अगर आप किसी को ज़रूरत बनेगी तो ऐसी से उतार लेना। ये गाड़ी हो चुकी थी हमारी एक्सीडेंट। भी हमको लग रही है बहुत तेज़, लेकिन हम देख भी रहे हैं कि इसको कैसे उतारेंगे। तो चलिए बने रहिए, देखते रहिए। तो मज़ा भी हमको बहुत आ रहा है क्योंकि हम देख रहे हैं पहली बार ऐसा उतरते हुए 5 हेडरों से। और पब्लिक भी इधर जम होते जा रही है। यह हेडर है अपने, वो उधर हेडर आ नहीं पा रहा है। एक हेडर अपना 5वां, क्योंकि उधर गेट पे खड़ी है गाड़ी। तो वो गाड़ियों को अपने को करना पड़ेगा साइड, जब जाके वो इधर आएगा। आज तो पूरी कंपनी हेडरों से भर गई है। सब हेडरे वाले अपनी अपनी पोजीशन लगा रहे हैं। ये देखिए गाइस, हम भी को फाइनली देख रहे हैं कि ये उतरेगा कैसे। 5 हेडर होते हैं। 3 हेडरों ने तो अपनी पोजीशन जमा चुके हैं। ये देखिए 3 हेडर अपनी पोजीशन जमा रहे हैं। एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। एक हेडर ये खड़ा है अपना और एक हेडर अभी अंदर आने वाला है, वो गेट के बाहर है।
एक हेड्रा और अपना अंदर एंटर हो चुका है, ये देखिए। अब यहाँ फाइनली 5 हेड्रा हो चुके हैं। हेड्रा वाले भैया चढ़ चुके हैं उसके ऊपर, मिक्सर के ऊपर। ये देखिए वो कैसे फंसा रहे हैं। तो ये अपने जाई चच्चा आ रहे हैं बेवड़े की एक्टिंग करते हुए, ये देखिए। आप लोग को तो ऐसा लग रहा होगा कौन बेवड़ा आ गया है, लेकिन नहीं, ये ऐसी एक्टिंग करते हैं। इनको तो एक्टर होने चाहिए था, लेकिन यहाँ आ गए वो। नरेंद्र कुछ जो गाइस उठा कैसे रहे अपने को तो समझ में नहीं आ रहा। अपन इतनी तेज धूप पे बस मजे ले रहे हैं बैठ के। तो 2 हेड्रो में उठाए अभी और 3 हेड्रो खड़े हुए अपनी पोजीशन जमा के। अब 3 हेड्रो कैसे उठाएंगे अपन देखेंगे। तो गाइस उसके नीचे लगाएं लकड़ी, वो देखिए वो लकड़ी तो टूटते जा रही है। जैसे उसको रखे तो उसका वजन भी बहुत होता है, तो वो लकड़ी उनमें रखें तो वो लकड़ी तो टूट गई। देखिए आगे आगे क्या होता है। अभी तक मिस्त्री साहब गए हैं उनको बताने के लिए कि ऐसे उठाओ ऐसे उठाओ। ये खड़े हैं अपने मिस्त्री लोग। अभी सब अपना अपना दिमाग बता रहे हैं, यहाँ ऐसा उठाओ ऐसा उठाओ। अब ये हेडर वाले बता रहे हैं कि ऐसा उठाएंगे हम। तो बने रहिए गाइस, मज़ा तो बहुत आ रहा है हमको देखने में। गाइस 5 हेडर अपने चालू हो चुके हैं। 4 हेडरों ने अपने फंसा लिए और 1 हेडर उसकी गाड़ी को नीचे खींचेगा। देखिए 4 हेडर उठाएंगे वो 100। चलिए देखते हैं। 4 हेडर ये लगे हुए और 1 हेडर ये।
सब हेडरे अपनी अपनी पोजीशन में प्रेशर बना के रखेंगे गाइस। मज़ा तो बहुत आ रहा है लेकिन धूप पे हालत भी ख़राब होते जा रही है। तो चारों हेडरे अपनी पोजीशन में और पांचों भी अपनी पोजीशन में, तो सब अपने अपने प्रेशर बना रहे हैं। अब उठाएंगे उसको, तो बने रहिए, हम दिखाते रहेंगे आपको। गाइस हमारा मिक्सर उतर चुका है, नीचे अंडा उतर चुका है और अब उसको धीरे धीरे करके नीचे रख रहे हैं। और ये खड़ा रहा उसका चेचिस। अब ये चेचिस होने जाएगा काम, क्योंकि ये चेचिस हो चुका है एक्सीडेंट में बैंड। अब ये रहा। गाइस आप लोग बताइए आपको कैसा लगा ये उतारते हुए और आपको कुछ सीखने में लगे। नहीं तो फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वक्त में। बाय।